बीएमसी ताकू एठी कोर्टर ऑर्डर अच्छी जे विदाउट सेटल तो भांगी पर इविक्शन करि परिबेनी एवं ताकू सेटलमेंट करिकरी ताकू होटल भांगिबा कथा एवं किशोर जो होटल टी करथिला एवं समस्तंकर से आदर किशोर थिला समस्त भल करुला केबे के कंप्लेन करना साधारण लोक कंप्लेन करना किंतु आज म्युनिसिपालिटी तरफ म्युनिसिपालिटी की तेढ़े की करवा हमनी म्युनिसिपालिटी बंद कर मानवा कथा ताकू आम के बेआईन कहीं म्युनिसिपालिटी कही मानवा कथा म्युनिसिपालिटी आदेश को मानव तापर मुहूर्त कार्यकारी करवा कथा किंतु विदाउट सेटलमेंट विदाउट कोर्ट ऑर्डर थी भांगा उचित है ना ये जिते अपमिश्रण कथा कह जाए आज रास्ता कड़े किशोर आज 96-97 मसीह ये कारण मुझे काउनसिलर था किशोर ये कर तार दिन सी लुंगी पिंधिकी आसला गरीब लोक बहुत परिश्रम करके तार मान ये वृद्धि कर मटन दुकान मान वृद्धि कर सहर एवं आप यूट्यूब देखले चारिड़े रही किंतु म्युनिसिपालिटी भांगिले एवं आईन को सम्मान दे किशोर को थैथान करने तार व्यवस्था करी एवं किशोर पाखर 30 एम्प्लॉय माने परिवार भी भरण पोषण करते किंतु यही भाव भांगीदा उचित नुहे एवं जो अपमिश्रण कथा कहते बड़ बड़ सहर में एत होटेल अच्छी कौन से एक जगार अपमिश्रण होना कि आपड़ सस हो रंग हो जहाँ कथा कहतु बासी खाद्य हो कौन सी जगार ये भाव हो कौन सी गणमाध्यम को जाई यही होटेल सीज कराला से होटेल सीज कराला खाद्य अपमिश्रण है परिवार रंग दिहला कौन सी दिन होना किंतु तेणु बीएमसी कहीं आक्रोशमूलक भाव में ये कार्य कला आम जापारूँ रंग बिक्री कराऊ दुकान में खाइबा रंग आपन दुकान में सीज जाइए कि खाइबा रंग जिते बिक्री होची से नाली हो कमला हो नेली हो रंग तो बिक्री होची से रंगटी कहीं खाद्य रंग बोली कहूँ सी इन्स्पेक्टर कुआड़े गले से जो आप इन्स्पेक्टर फूड इन्स्पेक्टर कौन करते फूड डिपार्टमेंट कौन कर थर वर्ष को फूड इनक्वारी कराऊँ अपमिश्रण विभिन्न जगह हो